appliances. Can you tell me which appliances we mostly use and we mostly understand as they are being used for electrical consumption or consuming electricity? So tell me in the chat box, what are the different appliances? अप्लायंसेस मतलब क्या, जैसे कि इस्त्री हो गया या वाटर हीटर हो गया, गीजर हो गया, तो दोज आर कॉल्ड एज अप्लायंसेस. ओके, सो टेल मी इन द चैट बॉक्स व्हाट आर द डिफरेंट अप्लायंसेस यू नो. या सो वी हैव सम आंसर्स फ्रॉम वेरियर, लाइट, फैन, रेफ्रिजरेटर, माइक्रोवेवन, फैन, टीवी. यस प्रजक्ता, देन वी हैव योगेश, रेफ्रिजरेटर, मिक्सर, ग्राइंडर, माइक्रोवेव एक्सेट्रा. यस वी हैव ओम प्रकाश, सो यस एनर्जी मीटर, हीटर, आयन, मिक्सर एंड गीजर. ओके, सो आयन इज वेरी कॉमन, सो वी विल सी हाउ द इलेक्ट्रिक आयन इज बेसिकली I will share these tabs. Okay, so now this is an example of electric ion. Yes, and in which we have different parts of the electric ion which are there. So you need to make one column. Okay, like in one column you need to write down the components of that appliances, and then in front of that component we need to write down the material which is being used. So can you just do that from this image which is shown to you in this screen sharing? Just let me know yes or no and do it. When you done, just type done in the chat box. So now here in this screen we can say that here is a spray nozzle. Yes, for water sprinkling. Then second is a covered water filling inlet. The B is covered water filling inlet. C is a variable steam control. That is a steam controller. D is a self cleaning system. Then E is a spray button. F is a burst of steam button. G is the auto off indicator light. Then H for the pilot light, whether it is the machine is working or not. Am I audible? Yes. Okay. So machine is working or not, that indicates that pilot light. Then I is a knob, temperature control dial, and then flexible cord protector here. So K for power cord, which is connecting the supply to the electric ion. Now here they have mentioned this L part, L component, as a transparent water tank. Okay, now this material is all the same, like PVC material, but what is the different thing in this, that this is a transparent. Okay, so the material is transparent. Likewise the application needs different properties of a material. Okay, so let's see. Then we have stainless steel sole plate, like the bottom one, which is a very smooth and which is being heated up with the that heating coil inside the iron. So now we have identified all these materials which are going to use. Now these are not materials, okay, these are the components. And next activity which we are going to do is that spray nozzle is made up of which material, that we are going to find out. Then water filling inlet, that also we need to find out, by which material this particular water filling inlet is being made, right? Then this sole plate, a stainless steel sole plate, like here written only that it is made up of stainless steel. So like that we are going to, first we have filled the first column of components. The first title is of electric iron. Okay, the materials, the study of materials used in electrical irons, that is a title. Then we have components, that equipment, that appliances have a this many kind of component, this many type of parts. Now each part is made up of this many material. Okay, so part 1 made up of this material, part 2 made up of this material. Like that you need to make the assignment for this. Okay, so
तो इसका जो भी असाइनमेंट आपको लिखना है वो इस तरह से लिखना है। इतना क्लियर हुआ आपको? तो ये लिस्ट आपके नोटबुक में लिख लीजिए। ऑल्सो है तो जैसे ही हो जाएगा आपका लिख के मुझे बताना, डन करके बताओ। सर हो गया। ओके सो नाउ एज यू कैन सी हियर इन दिस पर्टिकुलर इमेज दीज आर ऑल द कंपोनेंट्स ऑफ इलेक्ट्रिक टोस्टर। तो इलेक्ट्रिक टोस्टर को उसके कंपोनेंट्स को आप देख सकते हैं यहाँ पे, उसको एक एक करके साइड में रखा है निकाल के, वायर से लेके उसके सॉकेट तक, उसका सॉकेट में जो पिन है वो, देन उसके होल्डर्स, ओके, देन स्लीव, फ्रॉम दैट द आउटर बॉडी, ओके, आउटर बॉडी है यहाँ पे, आउटर बॉडी का बेस कवर, उसके ऊपर का इन दोनों के बीच का मेटालिक कवर, ओके, मेटालिक कवर के नीचे वाला कवर, देन नॉब, देन सेपरेटर बिटवीन टू ब्रेड्स, ओके, देन देयर इज अ मैकेनिज्म बाय विच द टोस्ट इज बीन टेकन आउट, देन इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, कंट्रोलर सर्किट कंपोनेंट्स, देन डिफरेंट फेरूल्स एंड डिफरेंट कनेक्टिंग लीड्स। नाउ हियर After that, at this area, you can see the heating coils, connecting heating coils, different types of materials which are used here. You can see here transformer in a core, जो laminations है उसको भी separate किया है, okay? Then we have a spring as well as the connection for the housing basically, जिसमें वो bread या toast जो वो रहता है, okay? Then again heating coil, and then this way this complete toaster is being identified here by each single materials, okay, by each one by one material is showing here. So now these all are the parts, okay, so like mechanism for removing the toast or bread from the toaster, or it is also having a mechanism where timer is set, okay, so these all the parts are made up of some of the other material, and now our we can say not duty but our rule of studying this case study is that we have to identify the name of these different materials, okay. So I hope that this point is creating some interest in you, right? So now you have to find out this list of parts. So first thing you are going to do is list of parts, okay? So what are the different parts of this material? That is the first target you can see. Then we need this kind of mechanism, like we should get a component or a part and then the material which is used. Like this component body or the outer body of the toaster is made up of polypropylene, heating element is made up of nichrome material, which is one of the good heating element. Then inner frame is made by low carbon steel, mostly for hygiene purpose. Then cable strength sheath, where you need to protect the cable insulation from the heat which is there, okay. Then cable core of copper material, plug body, plug pins. So these are the different materials which are there, which we have just observed in this diagram, okay. So I hope you are getting my point that why we are going to learn this particular experiment, okay. So every equipment which we look in the electrical, you know, in the engineering or electrical appliance, you can say that electrical appliance may look like this. Okay, I will be showing that to you so that you will understand it. So that I'm sharing that with you. So like this, if this is the material which we are talking about, or I guess this is that material. Give me a minute. I guess that जो डेमोन्स्ट्रेशन किया था उसमें कुछ इस तरह के पार्ट्स थे ना, इट वॉज हैविंग दिस राउंड सर्कुलर शेप एंड दिस ब्रेड को रिमूव करने के लिए, टोस्ट को रिमूव करने के लिए, तो ये टाइप का कुछ स्ट्रक्चर था वो, ओके. तो दिस इज हाउ यू कैन आइडेंटिफाई व्हाट आर द डिफरेंट पार्ट्स एंड व्हाट आर द डिफरेंट मटेरियल्स, ओके. तो
I hope you got the idea about axiom number 9, everyone. So you need to write down this list of parts and list of materials used for individual parts, okay? So that you will be getting you don't need to write the mass or the energy values now. We are just focusing on the component and the material used for making that component. Is that clear everyone? ये सब समझ में आया आपको, क्या करना है, कैसे करना है? दो का तो मैंने बताया आपको, इसके बाद जो तीन है आपको टोटल 5 लिखने हैं. यू कैन टेक एनी वन, यू कैन सर्च ऑन गूगल अबाउट इट दैट दिस आर द डिफरेंट मटेरियल्स विच वी आर गोइंग टू यूज टू मैन्युफैक्चर. These are the parts. Okay. So first one is the parts of that appliances, and the second one is a material used for that appliances. यहाँ तक clear हुआ सबको, everyone? Okay. So now should we move ahead? So total 5 appliances लिखने हैं ना? हाँ, 5 only 5. आपको जो select करना है आप select कर सकते हैं. Okay. I will be giving you some idea that. What you are going to do, the student will observe the parts of the given electrical appliances and correlate with the sample of the materials to identify the use of material in a given electrical appliances. Say for example, there are certain materials which are having, say for example, a water resistivity. That material is having the water resistivity. इसका मतलब क्या है कि जो भी water अगर उसके साथ अटैच होता है या वाटर के साथ वो मटेरियल टच होता है तो वाटर उस मटेरियल को खराब नहीं कर सकता. ओके, अगर ऐसे टाइप का मटेरियल है तो उसकी रिक्वायरमेंट कहाँ पे होगी, दैट इज द क्वेश्चन. या फिर अगर हमारे पास ऐसी कोई रिक्वायरमेंट है जहाँ पर हमें वाटर के साथ वो मटेरियल कॉन्टेक्ट में आ सकता है बट उसकी वजह से, वाटर के साथ आने की वजह से वो जो पार्ट है वो खराब नहीं होना चाहिए या फिर वो पार्ट जो है वो यू कैन से अच्छा रहना चाहिए. तो अगर ऐसा है तो यू कैन से दैट मटेरियल इज सूटेबल फॉर दैट वर्क. ओके, से फॉर एग्जांपल अगर मुझे चाहिए कुछ ऐसा मटेरियल जो वजन में काफी हल्का हो, इसका वेट काफी कम हो, बट अगर मैंने उसके लिए थर्माकोल यूज किया, अगर वेट कम चाहिए मुझे और उसके लिए मैंने थर्माकोल यूज किया, बट अगर समझो वो मटेरियल उतना स्ट्रेंथ भी लेना चाहिए, ऐसा भी उसका रिक्वायरमेंट है फॉर एग्जांपल, तो आपका जो थर्माकोल है दैट इज नॉट द राइट और सुटेबल सिलेक्शन ऑफ द मटेरियल. मतलब एक क्राइटेरिया आपने क्या किया, फुलफिल किया, बट उसके साथ और भी बहुत सारे प्रॉपर्टीज है जो फुलफिल नहीं किए गए. ओके, तो इसका एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि ये कहाँ पे इस्तेमाल आता है, कहाँ पे यूज होता है. तो सबसे पहला पॉइंट जो है वो है आपका डिफेंस बोलिए या फिर जो भी यू कैन से मटेरियल जो है, मतलब से फॉर एग्जांपल कोई ऐसा स्पेस या फिर एस्ट्रोनॉट्स के बारे में बात करता हूँ ताकि आपको थोड़ा और आइडिया आएगा कि जो हम कपड़े पहनते हैं, लाइक व्हाट एवर वी आर वेयरिंग, दोज आर मेड अप ऑफ से कॉटन और नाउ इट इज वुलन. ओके, बट जो मटेरियल के क्लॉथ्स एस्ट्रोनॉट्स के लिए इस्तेमाल होते हैं, दे हैव अ डिफरेंट प्रॉपर्टीज. ओके, सो व्हेन वी डू दिस काइंड ऑफ स्टडी वर्क और यू कैन से दिस टाइप ऑफ केस स्टडी वी डू, That time we identify कि वो application के लिए, वो appliances के लिए इसी material को क्यों चुना गया. ओके, ऐसी उसमें क्या खास property थी जिसकी वजह से वो material वहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है. ओके, so I hope यहाँ तक सबको clear है, experiment number 9. Now in the experiment number 10, which we are going to see, that is a presentation. So you need to provide a presentation like a 6-hour presentation by the students for a given 7 tutorials from the list of above 11 tutorials. Matlab, you need to make at least 6 presentations from this particular 11 topics of different variety. Like for example, in conducting materials,
in conducting materials, you can have a copper as an example, and you give presentation about the copper material. Okay. Then for dielectric, you take an example of ceramic and you give a presentation on that. Likewise, you need to select six materials. ओके सिक्स मटेरियल्स आपको सिलेक्ट करना है इंडिविजुअली, अलग अलग होने चाहिए. तो अगर कॉपर के बारे में हम बात कर रहे हैं, लाइक कंडक्टिंग मटेरियल्स के बारे में, तो कंडक्टिंग मटेरियल्स के जितने भी आप स्टूडेंट्स हैं, हर एक ने एक एक लेना है टॉपिक. ओके देन रेजिस्टर्स के बारे में अगर बात करेंगे, तो रेजिस्टर के जो जो मटेरियल्स है उनका एक एक हर एक ने लेना है, मतलब रिपीटेशन नहीं चाहिए. तो मुझे बताओ ये जिम्मेदारी कौन लेगा डिस्ट्रीब्यूट करने का टॉपिक. आपको ये पीपीटी सबमिट करना है. ओके जैसे हमने बाकी के सब एक्सपेरिमेंट्स हाथ से लिख के कंप्लीट किए हैं, उसी तरह यहाँ पर ये जो एक्सपेरिमेंट है प्रेजेंटेशन का, वो आपको ये प्रेजेंटेशन के फॉर्मेट में सबमिट करना है, जो पहले लिख के किया था आपने. बट उसमें से कोई सेम टॉपिक नहीं रहेगा, अलग रहेगा. तो कौन जिम्मेदारी लेगा बताओ, एनीवन? व्हाट्सएप ग्रुप में आपका व्हाट्सएप ग्रुप ओपन है ना सबके लिए, एनीवन कैन मैसेज ना. हाँ, सो यू डिसाइड इन दैट ग्रुप. आप व्हाट्सएप ग्रुप पे, अभी आप व्हाट्सएप पे जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप पे जाइए. हम लोग, मैं वहां पे आपको देता हूँ कंडक्टिंग मटेरियल, कंडक्टिंग मटेरियल. ओके अभी हर एक जन अपना अपना मैसेज रिप्लाई करो वहां पे कि आप कौन सा टॉपिक लेंगे कंडक्टिंग मटेरियल में. ओके अपना अपना एक एक टॉपिक लिखो, रिपीट नहीं होना चाहिए. जिसका मैसेज पहले आएगा वो टॉपिक उस पर अलर्ट होगा. फर्स्ट, दिस इज फॉर एक्सपेरिमेंट नंबर 10. सो एक आया योगेश सुरवे का कॉपर के बाद. Go to the WhatsApp and type. अरे महाकाल अगोरी काय रे तू ना, महाकाल अगोरी कोण आहे? इन्सुलेटिंग मटेरियलची गोष्ट चालली का? कोण आहे महाकाल अगोरी? कोण आहे अगोरी बाबा? सॉरी सर, नो सर. ओम प्रकाश गुप्ता, तुम हो महाकाल अगोरी? सागर का एल्युमिनियम आ गया. ओके अभी सिर्फ कंडक्टिंग मटेरियल का चाहिए हमें. संतोष का आया सोल्डरिंग मटेरियल. अरे सोल्डरिंग मटेरियल, मटेरियल का नाम चाहिए, कॉपर कैसा, एल्यूमिनियम कैसा. ये देख नीति का और ही कुछ चालू हो गया, मैग्नेटिक मटेरियल. हाँ प्रशांत मोहित गोल्ड, सिल्वर. नीति डिलीट करो अपना मैसेज, मैग्नेटिक मटेरियल बाद में आएगा उसका एग्जाम्पल. सोल्डरिंग मटेरियल भी अलग है, वो भी नहीं है. सोल्डरिंग मटेरियल कौन है? संतोष. संतोष तुम भी अपना मैसेज डिलीट करो. जैसे ये एग्जांपल्स है ना कंडक्टिंग मटेरियल के, तो हमें हर एक इंडिविजुअल को कंडक्टिंग मटेरियल ये टॉपिक के अंदर पीपीटी बनाना है. दो मिनट में. अरे हीरो लोग, ये निकेल कोबाल्ट मैग्नेटिक मटेरियल है. हम लोग बात किसकी कर रहे हैं? कंडक्टिंग मटेरियल की. तो कंडक्टिंग मटेरियल क्या है? ये संतोष तुम लोग को समझ में नहीं आ रहा है क्या चल रहा है यहाँ पे? हम लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं? कंडक्टिंग मटेरियल के जो एग्जांपल्स है उसके ऊपर आपको प्रेजेंटेशन बनाना है. से फॉर एग्जांपल यहाँ पे है कॉपर, योगेश सुरवे लिखता है कॉपर. सो कॉपर इज अ मटेरियल विच इज अ कंडक्टिंग मटेरियल. नाउ यू गो एंड सर्च फॉर द कॉपर डेटा शीट. तो कॉपर के बारे में आपको उसके प्रॉपर्टीज पता चलेंगी, उसके एप्लीकेशंस कहाँ पे होते हैं वो पता चलेंगे. एंड देन यू मेक अ प्रेजेंटेशन कि कॉपर कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल होता है, उसके क्या क्या प्रॉपर्टीज है जिसकी वजह से कॉपर वहां पे इस्तेमाल होता है. ओके सो प्राजक्ता सेइंग निकेल. तो निकेल जो है वो आपका मैग्नेटिक मटेरियल है. ओके तो वो बाद में आएगा, नेक्स्ट चैप्टर में आएगा. ठीक है, तो ये निकेल और कोबाल्ट ये दोनों चेंज करो और वहां पे कोई दूसरा आप कंडक्टिंग मटेरियल ले लो. ठीक है, इफ यू गो एंड सर्च ऑन गूगल अबाउट कंडक्टिंग मटेरियल्स एग्जाम्पल, देन यू विल गेट द आइडिया कौन से मटेरियल जो है वो हमारे कंडक्टिंग मटेरियल्स है. ओके एंड अकॉर्डिंगली दैट यू आर गोइंग टू मेक द प्रेजेंटेशन. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है सबको? आई होप सो. परफेक्ट. नेक्स्ट है डाइलेक्ट्रिक मटेरियल. ओके आई विल बी सेंडिंग अ मैसेज डाइलेक्ट्रिक मटेरियल. अभी डाइलेक्ट्रिक मटेरियल के जो एग्जाम्पल्स है कौन से एग्जाम्पल्स है वो आपको बताता हूँ मैं.
So we have paper also, mica also, ceramic also, glass also, transformer oil also, nitrogen also, helium also, okay, various metal oxides. इतने सारे एग्जांपल दिए मैंने अभी, वो भी उसमें से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, किसी ने नाइट्रोजन ले सकते हैं, हेलियम ले सकते हैं, ओके, माइका ले सकते हैं, माइका लिया उसने अमित ने। अमित तेरा सबमिशन बाकी है बहुत, अमित छेला रहे ना तू, बहुत सारा सबमिशन पेंडिंग है। ट्रांसफार्मर ऑयल इज ऑल्सो वन ऑफ द लिक्विड डाइलेक्ट्रिक मटेरियल। अंकित और सागर ने सेम प्लास्टिक लिया, वैसा नहीं, एक नहीं लेना है, अंकित दूसरा सिलेक्ट कर, ओके। और ये टॉपिक के ऊपर आपको थरो रिसर्च करना है एंड देन यू नीड टू क्रिएट अ प्रेजेंटेशन ऑन दैट। यू मे यूज अ 5 to 6 स्लाइड्स इंक्लूडिंग ऑल द डिटेल इंफॉर्मेशन अबाउट दैट टॉपिक एंड दैट मटेरियल। ओके, नाउ वी हैव द नेक्स्ट वन इज इंसुलेटिंग मटेरियल। So you know what are the different insulating materials which are used in electrical engineering. So out of that, you need to select. Yes, Sagar has selected rubber. Next is, you have different cellulose, natural fibers, fiberglass, paper insulation, glass. Make sure you select here dry wood, dry cotton, distilled water, pure water, turpentine, varnish, synthetic resins. Again, mica is also insulating material. Different insulating oils, cotton. जल्दी जल्दी आपको एक एक टॉपिक सिलेक्ट करना है इसमें से, तो आपका वो टॉपिक आपने हर एक मटेरियल का एक एक टॉपिक सिलेक्ट करना है। जल्दी जल्दी टाइप करो व्हाट्सएप में। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आपको कौन सा मटेरियल आप ले सकते हो इसमें से, ओके। सैंपल फॉर्मेट चाहिए योगेश, दिखाता हूँ, बताता हूँ। वुड, पीवीसी, ओके। जल्दी जल्दी टाइप करो, स्क्रीन पे आपको दिख भी रहा है ना। Done with this insulating material. Now magnetic material. Iron, nickel, then cobalt, then steel, then stainless steel, then rare earth metal, aluminium nahi re dada Ankit. Magnetic material paige. Aluminium is not magnetic. Nickel, cobalt hai option mein. They are magnetic material. निकल नहीं लेना है किसी को, आगे बढ़े, गो अहेड। तो अभी इसमें से अगर आपको कोई और टॉपिक याद आता है, मतलब आउट ऑफ दिस फाइव हो गए ना, 1, 2, 3, 4 हो गए, तो ठीक है, 4 पीपीटीज आपको बनाना है, 4 डिफरेंट मटेरियल्स, 4 डिफरेंट कैटेगरी, ओके। So I hope you understood what you are supposed to do, experiment number 9 and experiment number 10. So ये जो वीकेंड है आपका,
ये नहीं मतलब हाँ इस यही वीकेंड लास्ट है वीकेंड 17 तक है आपका टर्म एंड सो वी विल बी हार्डली मीटिंग वंस मोर ऑन 13 तो तब तक आपका पूरा सबमिशन जो है वो पूरा हो जाना चाहिए. मैं आपको आज जो है वो चेकिंग आपका शायद ऑलमोस्ट हो चुका है जिसका जिसका मिसिंग है वो है अमित शेलार तो उसका मैं चेकिंग कर लेता हूँ जब वो सबमिट करेगा. तो अमित शेलार है क्या मीटिंग में? अगर नहीं है तो उसके दोस्त उसको बता दो क्या करना है. ठीक है जल्दी जल्दी बोलो और अभी क्योंकि वक्त कम है. ठीक है इज दैट क्लियर एवरीवन? विल स्टॉप हियर फॉर टुडे. इसका जिसका पेंडिंग है सबमिशन करना आई गेस जो नए स्टूडेंट्स आ रहे हैं साथ में आई गेस तुम मोहिते से बाकी है ना अजून कौन पेंडिंग है? प्रशांत मोहिते. हाँ तुमको ये स्टडी मटेरियल रेफर करके सबमिशन करना है. ओके आज के लिए इतना ही. और फुल टाइम के कितने स्टूडेंट्स हैं? जस्ट रेज योर हैंड. 1 2 दो ही लोग हैं. ओके सो आपको भी सबमिशन जो है आपका वो मेरे ख्याल से फुल टाइम में आप लोग ज्वाइन है ना फुल टाइम के बैच में? यस सर. हाँ सर. और अटेंड आप पार्ट टाइम में करते हो ऐसा ही कुछ है ना आपका? हाँ राइट. ठीक है तो यस सर फुल टाइम के यहाँ पे सबमिशन कर देना. ठीक है वहां पर भी यही चल रहा है सब वहाँ पे स्टडी मटेरियल आप देख सकते हो. ठीक है ठीक है बट जल्दी जल्दी कंप्लीट करो. ठीक है तो आज के लिए इतना ही. यू कैन जस्ट मार्क योर अटेंडेंस एंड लीव द मीटिंग. सर हमें फुल टाइम के लिंक में अटेंडेंस मार्क करना है ना? नहीं इसमें ही मार्क करो. चलेगा जिधर जिधर तुम्हारे पास लिंक अवेलेबल है ना हाँ. वहां से तुमको अटेंडेंस मार्क करना. ठीक प्रशांत मोहिते गूगल क्लासरूम ज्वाइन केलीगा तू? प्रशांत मोहिते है का इकडे? हो आहे ना सर. हा तर गुगल क्लासरूम मध्ये एक अटेंडन्स ची लिंक आहे बघ तिकडे तुला अटेंडन्स मार्क करायचा आहे आजचा. अच्छा ठीक आहे सर. हे बघ कुठे आहे माहिती आहे का तुला? ह्याच्यात बघ इथे सगळ्यात पहिले गुगल क्लासरूम ची लिंक आहे मग करिक्युलम आहे मग प्रॅक्टिकल आहे. अटेंडन्स ची लिंक नाही तुम्हाला दिली? हा एक अटेंडन्स लिंक आहे ना अटेंडन्स लिंक. ओके त्याच्यावर क्लिक करायचं दिसते का? ओके सर. क्लास वर्क मध्ये जायचं अटेंडन्स लिंक वर जायचं आणि इथे क्लिक करायचं. हे ई बुक्स पण आहेत तुम्हाला इथे बघा इथे ई बुक्स पण दिलेत हे ई बुक्स पण तुम्ही रेफर करू शकता. सर वो आपने एक ग्रुप बनाने बोला था लेकिन वो कांटेक्ट में सब लोग कांटेक्ट में नहीं है तो फिर कैसे करेंगे वो? आप सब लोग कौन से व्हाट्सएप ग्रुप में है ज्वाइन? सर ये वाले पार्ट टाइम वाले ग्रुप में ज्वाइन है. सब लोग ज्वाइन है? हाँ सर 15 ही सब लोग दिख रहे. सॉरी सर 15 ही स्टूडेंट दिख रहे हैं मेरे को टोटल उसमें से 11 तो पार्ट टाइम वाले है. आप लोग क्या 4 ही है क्या फिर? हाँ सर 4 या 5 है समथिंग उसमें से 2 मतलब बाकी के 2-3 जना वो मतलब ज्वाइन नहीं करते मैं और एज इन नाउ रेगुलर जैसे है. ओके और कौन है उसको जरा पता करो ना. सर एक गौतम पांचाल करके है. हाँ और एक प्राजक्ता करके प्राजक्ता. हाँ जरा पता करो कौन है और उनको ये ग्रुप का लिंक दे दो. ग्रुप का लिंक किधर है पता है ना आपको? क्लासरूम में जाएंगे आप तो सबसे लास्ट वाले पोस्ट में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक. नहीं सर उन लोग ग्रुप में भी है अपने क्लासरूम में भी है व्हाट्सएप ग्रुप में भी है लेकिन थिंग इज दे आर नॉट जॉइनिंग द लेक्चर. ओके तो फिर उनको बोलो सर ने फोन करने को बोला है मुझसे बात करने को बताओ. ठीक है ठीक है सर. तो मतलब तभी तक हम लोग अपना जो बाकी जो एक्सपेरिमेंट है वो कर देना. हाँ सबको करना है उनके लिए तुम क्यों रुकोगे? तुम तुम्हारा सबमिशन करना चालू रखो तुम तुम्हारा कंप्लीट करना काम चालू रखो. ओके एक तो तुम्हारा पहले से लेट हो गया है और 6 मंथ तुम्हारा वेस्ट हो जाएगा नहीं तो अगर इसमें कुछ पेंडिंग काम रह गया तो इसको तुरंत वो गूगल ऑटोमेटिक दिखाता है कि ये लेट किया है इसने या फिर उसको रिमाइंडर जाता है. तो ये सारी चीजों से बचो जल्दी जल्दी करो और आपके दोस्तों को भी बचाओ उसमें से. ठीक है ठीक है सर चलेगा. ठीक है चलो बाय बाय आज के लिए इतना ही. Mark your attendance and then you can leave the meeting.